आज ऊपर सारे बर्ड्स के केज चेक कर रहे थे, तो फिर हमने सोचा लव बर्ड्स के केज भी चेक करते हैं। लव बर्ड्स को मटके लगाए हुए हमें 1 महीने से ऊपर हो गया, पर जब अंदर आके देखते तो अभी तक इन लोग ने 1 महीने से कोई भी अंडा नहीं दिया है। पर ये लोग रहते दिन भर मटके में है, मतलब जब भी आएँगे बस फीड बाहर खाते हैं और तुरंत मटके के अंदर चले जाते हैं। तो आई थिंक अभी इनका फीड वगैरह हमें थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये मटके में तो जा रहे हैं बट अभी तक कोई भी अंडा इन्होंने नहीं दिया है। तो हम सोच रहे हैं कि मटका इनका हम कुछ दिनों के लिए हटा देंगे। अभी हमने इनको सीड वगैरह देना स्टार्ट किया है, तो अभी इनको सीड और थोड़ा-सा फीड इनका चेंज करते हैं एंड देन तो कुछ दिन बाद हम वापस से मटका लगा के चेक करेंगे।